أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کیسے ہیں اہل قرآن الحمدللہ اور کیسے ہیں امہات المومنین کی بیٹیاں الحمدللہ انسان کی فطرت ہے کہ جب کوئی اسے اچھے نام سے اچھے لقب سے پکارتا ہے تو انسان کو بہت اچھا محسوس ہوتا ہے اور جب ہم اپنے آپ کو ام المومنین ہم اپنے آپ کو ازواج مطہرات کی بیٹیاں کہیں تو دل باغ باغ ہو جاتا ہے لیکن ساتھ ہی ایک رسپانسبلٹی کا بھی احساس ہوتا ہے کہ اگر ہم ان کی بیٹیاں ہیں تو کیا ہمارے کام ہمارے اقوال ہمارے افعال ایسے ہیں کہ ہم ان کو ریپرزینٹ کر سکیں یہ فکر یہ رسپانسبلٹی ہمیں فیل ہوئی ام المومنین حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے بارے میں جان کے اور ہم نے دیکھا کہ کیسے انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی میں کتنا امپور�ٹنٹ رول پلے کیا اور جب حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی سیرت مبارکہ کو پڑھ رہی تھی میں اور آپ کے ساتھ ہم ڈسکس کر رہے تھے تو ہمیں لگا کہ انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی میں اتنا امپورٹنٹ رول پلے کیا ہے کہ اس کے بعد کیا کوئی زوجہ کیا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کوئی ازواج وہ رول پلے کر سکیں گی اور جب میں نے آگے سیرت سودا بنت زما رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے بارے میں پڑھا تو جانا کہ ہر ازواج آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی میں ایک خاص مقام رکھ اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہر زوجہ نے ہر مقام پہ ان کو بہت سپورٹ بہت پروموٹ کیا انشاءاللہ آج ہم ام المومنین حضرت سعودہ بنت زما رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے بارے میں پڑھیں گے آئیے اپنی نشست کا باقاعدہ آغاز کرتے ہیں ربی اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی ربی زدنا علما ربی زدنا علما ربی زدنا علما اللہم فقہنا فی الدین اللہم انی اسألک علما نافعا ورزقا طیبا وعملا متقبلا اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير آمين يا رب العالمين أم المؤمنين حضرت سودا بنت زما عامري رضي الله تعالى عنها ان کا نام تھا سودا سودا کا مطلب ہے عظمت اور شرف کھجوروں کے درختوں والی زمین سیاہ پتھروں والا ہموار میدان کالے رنگ کو بھی سودا کہتے ہیں پہاڑ کی چوٹی جس پر سیاہی غالب ہو اس کو بھی سودا کہا جاتا ہے نام اور نسب سودا بنت زما بن قیس بن عبد شمس بن عبدود بن نظر بن مالک بن اصل بن لوئی قریش کے خاندان بنو عامر بن لوئی سے تھیں اور اشراف میں سے تھیں ان کے والد کا نام زمع تھا والدہ کا نام شموس تھا اور ان کا نسب نامہ یہ تھا شموس بنت قیس بن زید بن عمر بن لبید بن فراس بن عامر بن غنم بن عدی بن نجار مدینہ کے قبیلے خزرج کے خاندان بنو عدی بن نجار کی ایک فرد ہونے کی وجہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جد امجد عبد المطلب ہاشمی کے ننہال سے وابستہ تھی یعنی کہ ان کا تعلق آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے
नने हाल से था। उमुल मोमिनीन हजरत सऊदा बिनते जमा रजी अल्लाह ताला अन्हो का पहला निकाह इनके वालिद के चचा के बेटे हजरत सुकरान बिन अमर रजी अल्लाह ताला अन्हो से हुआ। हजरत सौदा बिनते जमा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने नबूत के इब्तदाई अयाम ही में इस्लाम कबूल कर लिया और बैत का शर्फ भी हासिल कर लिया। जैसे कहा जाता है ना कि घर में औरत का इतना इम्पोर्टेंट मकाम है कि 90% जैसे घर की औरत होगी वैसे ही घर का माहौल होगा। तो हज़रत सऊदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा उन साबिकूनुल अव्वलून में से थी जिन्होंने इस्लाम कबूल करने में बहुत जल्दी की और उनके कहने से उनके खाविंद जिनका नाम था हज़रत सुकरान बिन अमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो वो भी इस्लाम ले आए और इनका ज़्यादातर घराना वो था जिन्होंने इनके कहने पे इस्लाम कबूल कर लिया। ये हमारे लिए एक बहुत बड़ी एग्जांपल है कि अगर घर की औरत, घर को चलाने वाली औरत अल्लाह के करीब होगी, दीन के करीब होगी, सही रास्ते पे चल रही होगी तो ऑटोमेटिकली घर के बाकी लोग भी राह रास्त पे आहिस्ता आहिस्ता अल्लाह के करम से उसके फजल से आ जाएंगे। उम्मुल मोमिनीन हज़रत सऊदा बिनते जमा बिन कैस रज़ी अल्लाह ताला अन्हा मक्का मुकरमा की रहने वाली नहायत शरीफ और ख़ानदान कुरैश के खुशहाल घराने से थी और यही नहीं बल्कि दूसरे अफराद भी जिन्होंने अव्वल दौर में इस्लाम कबूल किया था वो ज़्यादातर इन्हीं के ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते थे। ज़्यादातर एक शुबा जो हमारे जहन में आता है कि आम तौर पर जिन्होंने इब्तदाई दौरे नबूवत में ईमान कबूल किया था वो अक्सरियत कमज़ोर और ग़ुलाम तबके की थी, लेकिन हकीकत इसके बरक्स है और ये बात हमें इल्मी तहकीक से पता चलती है कि अव्वल दौर में नबूवत के इब्तदाई दौर में बहुत अच्छे अच्छे ख़ानदान, बहुत अमीर अमीर ख़ानदान के लोग भी इस्लाम लेकर आए थे। हज़रत सौदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और इनके खाविंद हज़रत सुकरान रज़ी अल्लाह ताला अव्वल नबूवत के दौर में इस्लाम कबूल कर लिया और इन साबिकूनुल अव्वलून में शुमार हो गए। उस वक्त मक्का मुकरमा में बहुत ज़्यादा मुसलमानों पर जुल्म हो रहा। नबूवत के शुरू के दौर में मुसलमानों को कुछ नहीं कहा गया, खुफिया तौर पर तबलीग जारी रही, लेकिन जब मक्का के कुफार ने देखा कि इस्लाम जोर पकड़ रहा है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वाले वसल्लम का डंका बजना शुरू हो चुका है, तो उनके मुसलमानों पे मजालिम बढ़ते रहे, यहाँ तक कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वाले वसल्लम ने मुसलमानों को हबशा की तरफ हिजरत करने का की इजाज़त दे दी। हज़रत सौदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और इनके खाविंद हज़रत सुकरान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो डटे रहे और मक्का मुकरमा ही में क़याम पजी रहे, लेकिन जब बाद में कुफार और मुशरिकीन के मजालिम हद से बढ़ गए और दुश्मनान इस्लाम के रोज़मर्रा मजालिम ने से मक्का में रहना दोभर हो गया तो बिल आखिर मजबूर होकर मुसलमानों ने हबशा की तरफ हिजरत के लिए कूच फरमाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त मक्के में ही थे के सूरह नजम की आयात नाजिल हुई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब वो आयात मजलिस में सबके सामने तिलावत फरमाई तो मुसलमानों के साथ साथ मुशरिकीन भी सजदे में गिर गए और ये वो वक्त था कि देखने वालों को यूं महसूस हुआ कि कुफारे मक्का भी इस्लाम ले आए हैं, लेकिन हकीकत ऐसी ना थी। जब हबशा में गए हुए मुसलमानों को ये खबर मिली तो वो वापस हबशा से मक्का की तरफ लौट आए, लेकिन वापस आके देखा कि इस बात में कुछ हकीकत ना थी और उन पे मजालिम बाकी रहे। इसके बाद ये दोनों मियाँ बीवी भी कई साल तक मक्का में मुकीम रहे। हज़रत सऊदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जब मक्का में ही थी और उनके शौहर हज़रत सुकरान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो अभी बाहयात थे, इसी ज़माने में हज़रत सऊदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने एक ख्वाब देखा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनके पास तशरीफ़ लाए और अपना कदम मुबारक इनकी गर्दन पर रख दिया। चुनाचे उन्होंने इस ख्वाब का जिक्र अपने शोहर से किया और उन्होंने कहा, सऊदा बाखुदा अगर तुमने ये ख्वाब देखा है तो इसकी ताबीर ये है कि मेरी मौत का वक्त करीब है और तुम्हारा निकाह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से होगा।
چند ایام گزرنے کے بعد حضرت سعودہ نے پھر ایک خواب دیکھا کہ وہ تکیے کے سہارے لیتی ہیں اور آسمان سے چاند ٹوٹ کر ان کے اوپر آ گرا ہے۔ چنانچہ یہ خواب بھی انہوں نے اپنے شوہر حضرت سکران رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بیان کیا۔ پھر انہوں نے اس خواب کی تعبیر یہی بیان فرمائی کہ اب میں ان قریب تم سے جدا ہونے والا ہوں اور تم زوجیت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں چلی جاؤ گی۔ اس خواب کے کچھ عرصے بعد ہی حضرت سکران رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیمار پڑ گئے اور اس جہان فانی سے رخصت۔ ہم نے دیکھا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیاری زوجہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اس دار فانی سے رخصت ہو گئی تھیں، اور یہاں پہ حضرت سعودہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شوہر حضرت سکران رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی وفات پا گئے تھے۔ یہ سیم دور تھا، اور اس سال کو زیادہ تر ہم لوگ جانتے ہیں عام الحزن کے سال سے، غم کا سال۔ ان حالات میں حضرت خولہ بن حقیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چہرے پہ حزن و ملال کے آثار دیکھ کر بھانپ لیا کہ آپ کو ایک مونس و غم خوار کی اشد ضرورت ہے۔ امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ نے مسند عائشہ میں بیان کیا ہے کہ خولہ بنت حقیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت عالیہ میں عرض کیا، اے اللہ کے رسول، حضرت خدیجہ کی فرقت و جدائی کی وجہ سے آپ کو بہت تنہا محسوس کر رہی ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہاں، میرے بچوں کی دیکھ بھال اور گھر کا سارا انتظام انہی کی ذمہ تھا۔ حضرت خدیجہ رضی کا کتنا امپورٹنٹ رول تھا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی میں۔ سیرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں ہم دیکھ چکے ہیں کیسے گھر کا سارا انتظام، بچوں کی دیکھ بھال، سارا بزنس، سارا برڈن حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے کندھوں پہ لیا ہوا تھا، اور ان کے اس دنیا سے جانے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ نہ صرف باہر کے کاموں کی نبوت کی ذمہ داری بڑھ گئی، بلکہ گھر کے انتظام کی ذمہ داری بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اوپر آ گئی۔ ایک غم خوار بیوی، ایک حوصلہ دینے والی بیوی جب کسی انسان کی زندگی سے چلی جاتی ہے تو انسان بہت اکیلا رہ جاتا ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسی غم کی حالت میں تھے۔ صحابہ کرام سے پتہ چلتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو سب سے زیادہ مسکرانے والے انسان تھے، جب حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا اس دنیا سے چلی گئیں تو بہت مہینوں تک صحابہ نے انہیں مسکراتے ہوئے نہیں دیکھا۔ اور اس کیفیت کو کس نے جانچا، اور کس نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اس کے بارے میں پوچھا؟ ایک عورت نے جن کا نام تھا حضرت خولہ بنت حقیم رضی اللہ تعالیٰ عنہا۔ جب انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سوال کیا تو انہوں نے بالکل کہا کہ بالکل یہ صحیح بات ہے، میرے گھر کا نظام دھرم بھرم ہے، اور اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی چار بیٹیاں جو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے تھیں وہ بھی گھر میں موجود تھیں، اور ان کی دیکھ بھال کرنے کے لیے لازمی ایک سپورٹ سسٹم چاہیے تھا۔ پھر حضرت خولہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کہتی ہیں کہ میں آپ کے لیے پیغام نکاح لے کر نہ جاؤں۔ امام ابن کثیر رحمت اللہ علیہ اپنی کتاب سیرت النبی میں یوں فرماتے ہیں کہ خولہ بنت زوجہ عثمان بن مزعون نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کیا، یا رسول اللہ، کیا آپ شادی نہ کریں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کس سے؟ تو انہوں نے دریافت کیا کہ دوشیزہ سے اور شوہر دیدہ سے، یعنی کہ ایک کنواری اور ایک بیوہ دونوں موجود ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا، کون دوشیزہ یعنی کون کنواری؟ خولہ نے کہا، عائشہ بنت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہا۔ پھر آپ نے پوچھا، کون شوہر دیدہ؟ خولہ نے کہا، سعودہ بنت زما عامری۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جاؤ ان کے پاس میرا تذکرہ کر۔ حضرت خولہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا پہلے حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس گئی، پھر حضرت سعودہ بنت زما رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے یہاں گئی، اور انہوں نے ان سے کہا، سعودہ، دیکھو اللہ کی طرف سے بڑی خیر و برکت نازل ہوئی ہے۔ انہوں نے کہا، کیا ہے؟ خولہ نے کہا، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھ کو تمہارے پاس بھیجا ہے کہ میں تمہارے لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پیغام دوں۔
सौदा ने कहा। क्या कहा होगा सौदा ने? फौरन से एक्सेप्ट कर लिया होगा। जरा इस जवाब पे बहुत गौर करिएगा और ये लम्हाए फिक्रिया है हम सब लोगों के। हजरत सऊदा रज़ील ताला अन्हा ने कहा, मुनासिब होगा मेरे वली से जाकर इसका जिक्र करो। वो चूंकि बूढ़े हो चुके थे, हज में शरीक ना हो सके थे, वो इनके पास गए। अल्लाह अकबर कबीरा। एक खातून जो कि इतनी उम्र की थी, डिसीजन खुद ले सकती थी, एक बच्चे की माँ थी, बेवा थी, उनको जब निकाह का पैगाम दिया गया और ऐसे इंसान का जिससे वो निकाह करना भी चाहती थी, तो 100% वो इसलिए रेडी थी, लेकिन फिर भी उन्होंने फौरन एक्सेप्ट नहीं किया। उन्होंने क्या कहा कि मेरे वालिदे मोहतरम जिंदा हैं, उनको ये पैगाम दिया जाए। आज तो हमने मॉडर्निज्म के नाम पे अपने वालिदैन से ये हक ही छीन लिया। हम खुद पसंद करेंगे, हम अपनी मर्जी से करेंगे, हम खुद देख लेंगे, वी हैव अ राइट। जी बिल्कुल, आप सबको राइट है, लेकिन शर्म का तकाजा, हया का तकाजा यही है कि वालिदैन को पूरा पूरा हक दिया जाए। और इस्लाम हमें ये सिखाता है कि जब वली मौजूद हो, जब वालिद जिंदा हो, वालिद नहीं है तो भाई जिंदा हो, तो उनको पूरा पूरा हक है कि वो आपके लिए ये डिसाइड करें, और उनके डिसीजंस पे हमें भरोसा करना चाहिए। हमने देखा कैसे हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला उन्होंने खुद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पैगाम निकाह भेजा, लेकिन वो डायरेक्ट उनसे उन्होंने इनकाउंटर नहीं किया, बल्कि उनकी दोस्त नफीसा ये पैगाम लेके गई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास। और यहाँ पे पैगाम दोबारा एक गमगुसार हज़रत हौला रज़ी अल्लाह ताला अन्हा लेके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई। लेकिन हज़रत सऊदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, जिनको ख्वाब के ज़रिए ये मालूम भी हो गया था कि वो ज़ौजियत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में आ जाएंगी, उनको इसका अंदेशा भी था, वो ये चाहती भी थी, लेकिन उन्होंने क्या किया? क्या उन्होंने फ़ौरन ये प्रपोज़ल एक्सेप्ट कर लिया? बिल्कुल नहीं, बल्कि उनके वालिद उनको ये राइट दिया कि वो चूज़ करें, वो उनके लिए एक बेहतर फ़ैसला करें। और इस्लाम हमें यही सिखाता है कि जब हमारे प्यारे, हमारे गमगुसार, हमारे लिए बेहतर फैसला लेने वाले हमारे वालिदैन मौजूद हैं, तो हमें ये राइट टोटली उनको देना चाहिए। और हमें ये भी मालूम होता है कि हज का ज़माना था, यानी ज़िल हज का महीना चल रहा था, लेकिन चूंकि वो बूढ़े हो गए थे, वो हज में नहीं शरीक हो सके, तो इसलिए वो उनके पास गई। ज़माना जाहलियत के मुताबिक, कि रस्म व रिवाज के मुताबिक, उन्होंने जाके उन्हें कहा सुबह बख़ैर, यानी गुड मॉर्निंग, सलाम ने किया। आज हम मॉडर्निज्म की भेंट चढ़ गए, आज हम जाहलियत की भेंट चढ़ गए, आज हम हाय, हेलो, गुड मॉर्निंग, सुबह बख़ैर करना कहने को अच्छा समझने लगे, और सलाम, एक दूसरे पे सलामती भेजना, जिसका आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी हमें हुक्म दिया कि सलाम को आम करो, उसको भूल गए। जब हम किसी से मोहब्बत करते हैं, किसी की इज्जत करते हैं, किसी का एहतराम करते हैं, तो चाहते हैं उसे तोहफा दें। और अल्लाह सुबहान तआला ने हमारा दीन कितना खूबसूरत बनाया है कि हम अपने मुसलमान बहन भाई से मिलते हैं तो सबसे बेहतर कहते हैं अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू, आप पे अल्लाह की ढेरों सलामतियाँ हों। और सलाम सुनने वाला भी क्या कहता है? वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू, आप पर भी सलामती हो। और ये देखिए, ज़माना जाहिलियत की तरह उन्होंने कहा सुबह बख़ैर, तो अंदाज़ा कर लेते हैं कि हम कितने जाहिल या कितने मॉडर्न हैं। फिर कहा मोहम्मद बिन अब्दुल्ला बिन अब्दुल मुतलिब ने मुझे भेजा है ताकि मैं सऊदा के लिए इनकी तरफ से पैगाम निकाह पहुँचाऊँ। उन्होंने कहा हाँ, वो शरीफ और करीम कुफ हैं, बहुत मुनासिब होगा, मगर ख़ुद सऊदा की क्या राय है? उन्होंने कहा वो भी इस नस्बत को पसंदीदगी की निगाह से देखती हैं। फिर उन्होंने कहा अच्छा, इसे बुला कर लाओ। वो कहती हैं मैं सौदा को बुला कर लाई, इनके वली ने इनसे कहा ये तुम्हारे लिए
हज़रत मोहम्मद बिन अब्दुल्ला बिन अब्दुल मुतलिब का पैगाम लाई हैं और बेशक वो शरीफ और करीम कुफ हैं, क्या तुम इस नस्बत को पसंद करती हो? हज़रत सऊदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने कहा हाँ। उन्होंने अपने बाप को ट्रस्ट किया, अपने वली को ट्रस्ट किया, पैगाम निकाह उन तक ले जाने के लिए कहा और बाप का किरदार देखें कितने अच्छे थे, अपनी बेटी के हक में कितने अच्छे थे कि उन्होंने कहा पहले मेरी बेटी से पूछ लो। और जब उन्होंने भी बाहमी रजामंदी का इजहार किया तो ये निकाह किया गया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ़ आवरी हुई और हज़रत अबू बकर सदीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने निकाह के फ़राइज़ अंजाम दिए। इस वक्त आपका महर 400 या 500 दिरहम मुकर्रर हुआ और ये निकाह सन 10 नबी यानी नबूवत के 10वें साल हुआ। हिजरत मदीना से कबल 3 साल तक हज़रत साहब ने काशाना नबूवत का कारोबार संभाला और बाद हिजरत मदीना मुनवरा में खाना नबूवत के अंदर अपने फ़राइज़ अंजाम दही में हमतन मसरूफ़ रहीं। आजकल हम लोगों ने शादियों को बहुत रोमांटिसाइज कर दिया है कि शादी सिर्फ रोमांस का नाम है, सिर्फ प्यार मोहब्बत का नाम है जो कि ज़ाहरी तौर पे दिखाई दे रहा है। लेकिन अगर हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को देखें तो ज़रा इसको एक डिफरेंट एस्पेक्ट से देखते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अब जो शादी की, क्या वो लुक्स के लिए की? नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या मालो दौलत के लिए की? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत सऊदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से शादी ज़रूरत के तहत और मसलहत के तहत। आज हमने शादियों को मसलहतन करना, ज़रूरतन करना छोड़ दिया। कोई औरत बेवा हो जाए, कोई मर्द ऐसा हो जिसकी बीवी फौत हो जाए, हम उनकी शादियां कराने में कबाहत महसूस करते हैं और जल्दी नहीं करते। हालांकि हमारा दीन ये कहता है कि कुंवारों से ज़्यादा ज़रूरी है कि बेवाओं की या तलाक याफ्ताओं की शादी जल्द कराई जाए। और हमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत से भी ये मालूम होता है कि ऐसा करने में कोई कबाहत नहीं है और बीइंग उम्मती ऑफ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अगर हम उन्हें अपना रोल मॉडल समझते हैं वाक़ियतन हकीकतन तो हमें ऐसे कामों में जल्दी करनी चाहिए। हज़रत सऊदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साहबजादियों की निगहदाश्त और घरेलू अमूर की जिम्मेदारियां पूरी करते करते आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में अपना सारा वक्त सर्फ कर दिया। हर मुमकिन तौर पर इनकी यही कोशिश रहती कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर तरह से सुकून से रहें, इसीलिए वो अक्सर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गमों और उदासियों को दूर करने के लिए आपको हसाया करती थी और आपको खुश व खुर्रम रखना इनका मामूल बन गया था। एक अच्छी बीवी, एक गमगुसार बीवी, एक शोहर का साथ देने वाली बीवी कैसी होती है? जो उसके सुकून का ख्याल रखती है, जो उसकी औलाद का ख्याल रखती है, जो उसके घर का ख्याल रखती है और उसके जहनी सुकून का भी ख्याल रखती है। उम्मुल मोमिनीन हज़रत सऊदा बिनते ज़मा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का एक भाई अब्द बिन ज़मा, जिनको इनके निकाह की अभी कोई ख़बर नहीं थी और वो उस वक्त मुसलमान नहीं हुए थे और वो उस वक्त हज पे गए थे, और हम जानते हैं कि मुशरिकीन जो थे वो इस्लाम के आने से पहले भी हज अदा किया करते थे। तरीका उनका वो नहीं था जो आज जिस तरह से हम आज अदा करते हैं, लेकिन फिर भी वो काबा में हज अदा करने जाते थे। जब वो हज करके आए और उन्हें निकाह की खबर हुई तो उन्हें बहुत अफसोस हुआ और सख्त गुस्से का इजहार करते हुए अपने सर पे वो खाक डालने लगे। लेकिन जब वो इस्लाम कबूल कर चुके और दिल से इस्लाम ले आए तो हमेशा अपनी इस हरकत पर नदामत और शर्मिंदगी का इजहार किया। अब ज़रा हज़रत सऊदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के ज़ाहिरी शख्सियत के बारे में बात करते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाजे मुतहरात में सबसे ज़्यादा बुलंद उबाला हज़रत उम्मुल मोमिनीन हज़रत सऊदा बिनते ज़मा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ही थी। इसकी तायीद हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के इस कौल से होती है, जिस किसी ने इनको देख लिया इससे वो छुप नहीं सकती थी।
ज़रकानी की रिवायत में है कि आपका कद ढील ढोल लंबा था, यही वजह है कि वो ज़्यादा तेज़ी के साथ चल फिर नहीं सकती, और वो गहरे रंग की थी है इसीलिए उनका नाम सौदा है। इसके अलावा हज़रत अनहु से एक रिवायत और है कि मुज़दलिफ़ा की रात हज़रत सऊद आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस बात की इजाज़त तलब की कि वो और लोगों के हजूम से पहले ही मना पहुँच जाएँ, इसलिए कि वो भारी जसामत की औरत थी और इनके लिए भीड़ भाड़ में चलना ज़रा मुश्किल था। चुनाचे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको इसकी इजाज़त फरमा दी, लिहाजा दीगर लोगों से कबल ही मना पहुंच गई और हम सुबह तक रुके रहे। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मैयत में मना पहुंचे। एक दूसरी रिवायत है कि हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं, काश मैं भी सौदा की तरह अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मना जाने की इजाज़त तलब कर ली होती और हम सुबह की नमाज लोगों के आने से कबल वहीं पढ़ते। इससे हमें मालूम होता है कि ज़रा भारी जसामत की थी और आहिस्ता चलती थी, कद काफ़ी लंबा था, रंग उनका गहरा था। अब ज़रा तबीयत के बारे में देखते हैं। इन सब के बावजूद अगर आज हम देखें कि अगर किसी का रंग थोड़ा गहरा हो, जसामत थोड़ी भारी हो, कद अनयूजुअल तौर पे थोड़ा लंबा हो, तो ज़्यादातर 90% हम देखेंगे कि ऐसे लोग कॉम्प्लेक्स का शिकार होते हैं। लेकिन वो इतनी कॉन्फिडेंट थी, इतनी मुतमईन थी और अल्लाह सुबहान तआला ने उनको जो कुछ दिया था उससे इतनी कंटेंटेड थी कि कभी भी उन्होंने अपनी ज़ाहरी शक्लो सूरत, अपने ज़ाहरी कद काठ का गिला नहीं किया। वो बहुत कॉन्फिडेंट और बहुत कंटेंटेड थी और हमारे लिए एक बहुत बड़ा सबक है। आज हम जिस मटेरियलिस्टिक वर्ल्ड में रह रहे हैं, आज हम जिस दौड़ में लगे हुए हैं खूबसूरती की, रंग की, वेट कॉन्शियस हम लोग इतने हो गए हैं, हर चीज़ डेफिनेटली हर चीज़ म्याना रवि में होनी चाहिए, लेकिन जैसा रंग, जैसा रूप, जैसा कद, जैसा काट, जैसी शक्ल अल्लाह सुबहान तआला ने आपको दी है, हमेशा उस पे राज़ी रहिए, क्योंकि वो बेहतरीन मुसव्विर है, वो बेहतरीन बनाने वाला है और हमें इसमें किसी किस्म का शक नहीं होना चाहिए। जब हम ये कह रहे होते हैं कि हमारी नाक ऐसी है या हमारी आंखें ऐसी हैं या हमारे हाथ पांव ऐसे हैं, तो हम मुसव्विर की मुसव्विरगिरी पे शक कर रहे होते हैं, उस पे सवाल उठा रहे होते हैं। तो आज के बाद ऐसा कुछ भी कहने से पहले ज़रा सोचिएगा। हज़रत सौदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा खुशी खुल्क और बहुत ही ज़रीफ़ाना तबीयत रखती थी, यही वजह थी कि अक्सर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उदास और गमगीन देकर इनको हंसाने के लिए कभी कभार इस अंदाज से चलती कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेसाख्ता हंस पड़ते। वो नहायत पाकीज़ा दिल की और मुज़ाहिया तबीयत रखने की वजह से अल्लाह के रसूल को खुश रखती थी। ज़रा देखें ना, उनकी एंट्री आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में कब हुई? जब वो ख़ुद भी एक गम में थी, क्योंकि उनके शोहर इंतकाल फरमा गए थे, और जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सही रंजीदा थे, बहुत रंजीदा थे, क्योंकि आपके आउटर वर्ल्ड में जो दुनिया मक्का में जो सपोर्ट थी, आपके चचा वो भी गुजर चुके थे, आपकी बीवी जो आपकी गमगुसार थी हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा वो भी चली गई थी, और आप बहुत एक सख्त दौर से गुजर रहे थे। तो इनका रोल कितना खूबसूरत था कि मुख्तलिफ हरकत करके, मुख्तलिफ बातें करके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हंसाने की भरपूर कोशिश करती थी। और आप ख़ुद भी अगर नोट करें, अगर घर में किसी भी किस्म की टेंशन हो रही हो, कोई बहस हो गई हो, कोई नाचाकी हो, और अगर आप उसी वक्त कोई मजाक की बात कर दें तो एकदम से माहौल बहुत लाइट मूड हो जाता है। लेकिन अगर उस बात को एग्जेजरेट किया जाए, खींचा जाए, मियाँ अलग मुंह बसूड़े बैठा हो, बीवी अलग टेंशन में बैठी हो, तो कितना टेंस माहौल हो जाता है। और बीवियों के इख्तियार में ये बहुत ज़्यादा होता है कि वो किस बात को कितना लाइट कर दें। कोशिश किया करें जब बहुत टेंशन हो घर में, तो घर का माहौल पुरसकून बनाने के लिए हंसी खेल में उन गहरे जुमलों को, उन दिल काटती बातों को भी इग्नोर कर दें जो लोग आपको कहते हैं। और क्यों? क्योंकि आपने
मैंने हम सब ने एक अच्छी बेटी एक अच्छी बीवी बनना है इंशाल्लाह। एक मरतबा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे उन्होंने रात को नमाज पढ़ी, बाद में आपसे बयान करने लगी, कल रात को मैंने जो आपके पीछे नमाज पढ़ी आपने इस कदर तवील रुकू किया कि मुझे अंदेशा लाहिक हो गया कि कहीं मेरी नकसीर न फूट जाए, इस वजह से मैंने देर तक अपनी नाक को पकड़े रखा। ये जुमला सुनकर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत महजूज हुए और मुस्कुराते रहे। कितना खूबसूरत कैरेक्टर है हज़रत सऊदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हंसाने के लिए, उनको उनके फ़िक्रों को कम करने के लिए, उनके गमों को कम करने के लिए कैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मजाक करती थी। उम्मुल मोमिनीन हज़रत सऊदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे अतात गुजार बीवी थी, और इस बात का हमें तब पता चलता है जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजतुल विदा के मौके पर तमाम अजवाज मुतारात को मुखातिब करते हुए आपने फरमाया था, इस हज के बाद घर में बैठे रहना, जिस पर हज़रत सऊदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने सख्ती से अमल करते हुए फिर कभी ना हज किया ना उम्रा किया। फरमाती थी, मैं हज भी कर चुकी हूँ और उम्रा भी, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म के मुताबिक वो घर में बैठी रही। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस जहान फ़ानी से चले गए तो उन्होंने ना कभी हज किया ना उम्रा किया, क्योंकि कहती थी कि मैंने अपना फ़र्ज अदा कर लिया है, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को इतनी पुख्तगी से पकड़ा कि घर से बाहर ना निकलती थी। आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हज़रत सऊदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के बारे में अपने तासुरात का इजहार कुछ यूँ फरमाया है, सिवाय सऊदा के किसी और के बारे में मुझे ऐसा महसूस नहीं हुआ कि इनके कालिब में मेरी रूह हो। अल्लाह अकबर, इतनी मोहब्बत रखती थी हज़रत सऊदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से, बहुत शफ़क़त का सलूक रखती थी और इतना प्यार करती थी हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा उनसे कि कहती हैं उनके अलावा किसी को देख के मुझे ये नहीं लगा कि इनके कालिब में मेरी रूह हो। हज़रत सऊदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के मिजाज में ज़रा तेज़ी भी थी, यही वजह है कि वो गुस्से में बहुत जल्दी आ जाती थी, लेकिन गुस्सा उनका बहुत जल्दी उतर भी जाता। आयत हिजाब के नज़ूल से कबल का एक वाक़या है, अरब के कदीम तर्ज के मुताबिक अजवाज मुतहरात भी कज़ाए हाजत के लिए सहरा को जाया करती थी, ताहम हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को ये बात बहुत नागवार गुजरती थी, इसलिए वह नबी करम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पर्दे से मुतल्लिक कहते रहते थे। लेकिन अभी ये मसला हल नहीं हुआ था कि एक बार हज़रत सऊदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कज़ाए हाजत के लिए सहरा की तरफ जा रही थी, चूँकि इनका कद लंबा और नुमाया था, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने कहा, सऊदा मैंने तुम्हें पहचान लिया। ये बात उम्मुल मोमिनीन हज़रत सऊदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को बहुत नागवार गुजरी और आ हज़रत के पास पहुँची और हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की बात को जिक्र करते हुए शिकायत की। इसके बाद आयते हिजाब नाजिल हुई। आज हम सबको मालूम है कि दज्जाल आने वाला है और दज्जाल के आने का ज़माना करीब है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी में ही फरमा दिया था कि दज्जाल आने वाला है, और उनको भी सर्टन नहीं था कि उनके दौर में आएगा कि नहीं। और बहुत सी अहदीस के मफहूम से हमें पता चलता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा अगर दज्जाल मेरे दौर में आ गया तो, यानी सर्टेनिटी नहीं थी कि उनके दौर में नहीं आएगा या बाद के दौर में आएगा। उम्मुल मोमिनीन हज़रत सऊदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के बारे में ये भी जिक्र मिलता है कि वह दज्जाल के जिक्र और उसकी आमद से बहुत खौफजदा हो जाती थी। एक दफ़ा का वाक़या है कि हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हज़रत हफ्ज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के यहाँ आ रही थी और इन दोनों ने मजाक किया, यानी उन्होंने मजाक किया, सऊदा तुमने कुछ सुना है? कहा नहीं, तो बोली दज्जाल जाहिर हो गया है। हज़रत सऊदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का ये सुनना था कि एकदम खौफजदा होकर करीब के एक खैमे में दाखिल हो गई। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और हज़रत हफ्ज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा दोनों हंसती हुई रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आईं। आ हज़रत तशरीफ़ लाए और खैमे के दरवाज़े पर खड़े हो गए और आवाज़ दी, सऊदा अभी दज्जाल ज़ाहिर नहीं हुआ, बाहर आ जाओ। आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज़ सुनकर हज़रत सऊदा बाहर आई, खौफ तारी था और बदन पर मकरी का जाला लगा हुआ था जिसे बाहर आकर साफ किया। ऐसा डर था उन्हें दज्जाल से। हज़रत सऊदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा
दस्तकार थी, अपने हाथ से काम किया करती थी, चमड़े की चीज़ें बनाया करती थी और फरोख्त किया करती थी, और उनसे जो पैसे मिलते थे उन्हें अल्लाह की राह में खर्च कर दिया करती थी। सखावत और फयाजी उनमें बहुत ज़्यादा थी और उनका एक ख़ास और नुमाया वस्फ थी। एक दफ़ा हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हों ने अपने दौरे खिलाफत में एक थैली भेजी। उम्मुल मोमिनीन के पास ये थैली पहुंची तो उन्होंने इस थैली लाने वाले से पूछा, इसमें क्या है? कहा, दिरहम है। फरमाया, खजूरों की थैली में दिरहम भेजे जाते हैं? ये कहकर उन्होंने थैली का मुंह खोला और इसी वक्त तमाम दिरहम ज़रूरतमंदों में तकसीम कर दिए। हकीकत यह है कि हज़रत सौदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा खुद काम किया करती थी और मवेशियों की खालें दबागत करती थी, और इससे जो आमदनी होती थी इसे हाजतमंदों और ज़रूरतमंदों और नेकी और भलाई के कामों में सर्फ कर दिया करती थी। हमारी माएँ उम्मातुल मोमिनीन हार्ड वर्किंग थी, अपने हाथ से काम करने को पसंद करती थी, चाहे वो एक बिजनेस वूमन की तरह हो जैसे हज़रत खदीजा हो, या एक दस्तकार की तरह हो जैसे हज़रत सौदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। हज़रत सौदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के साथ नहायत खुशगवार ज़िंदगी गुजारी थी। उन्होंने अल्लाह के रसूल को खुश रखने के लिए, हालात को पुरसकून बनाने के लिए बहुत हिकमत और दानाई से काम लिया था। यहाँ तक कि उन्होंने अपनी बारी उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को हिब्बा कर दी थी और हर मामले में नबी की खुशी को तरजीह दिया करती थी। सईदा आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा ने हज़रत इब्ने ज़ुबैर रज़ी अल्लाह अन्हों से कहा, ए मेरे भांजे, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे पास ठहरते और बारी की तकसीम के ताल्लुक से हम में से किसी को किसी पर फजीलत और फोकियत नहीं देते थे। कोई दिन ऐसा ना हुआ था जिस दिन आप यहाँ हम सब के यहाँ चक्कर ना लगाया हो। आप तमाम अजवाज के पास बैठते, इनकी बातें करते, लेकिन रात इस बीवी के पास गुजारते जिसकी बारी होती। हज़रत सौदा बिनते जमा जब उम्र रसीदा हो गई तो उन्होंने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं अपना दिन आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को सौंपती हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये पेशकश कबूल फरमाई। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं, हम आपस में ये कहा करते थे कि अल्लाह ताला ने इसके बारे में, इसीलिए उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा इनकी तारीफ़ करते हुए कहा करती थी कि मुझे ये अच्छा लगता है कि मेरी भी तबीयत इस तरह उम्दा हो जाए, इसमें इस तरह के तर्ज अमल को इख्तियार कर लूँ। उन्होंने अपना दिन नबी को दियत कर दिया था। हज़रत सौदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा इतनी कंटेंटेड थी कि उनके दिल में किसी किस्म का जलन, हसद या इस किस्म के जज्बात नहीं थे। उनका मिशन, उनकी प्रायोरिटी सिर्फ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुश रखना थी, और उसको पूरा करने के लिए वो हर तरह से अपनी जान, अपना आप कुर्बान कर रही थी। अब जब हम देखते हैं किसी को इस्लामी लिहाज से तर्ज़ ज़िंदगी गुजारते हुए, तो मोस्टली हमें ऐसा लगता है कि उनको बहुत सीरियस होना चाहिए, हंसी मजाक उनकी ज़िंदगी में शामिल नहीं होना चाहिए, हर वक्त मौत की या दुख की बातें करते रहना चाहिए, या बहुत एक सीरियस मिजाज। लेकिन जब हम अज़वाजे मुतहरात को देखते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी का ये पहलू देखते हैं, तो हमें पता चलता है कि वो भी बहुत ईज़ी वे में, बहुत खुशगवार तरीके से ज़िंदगी गुजारते थे। एक वाक़या आपके पेश नज़र करती हूँ। हज़रत सऊदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के दरमियान एक दिलचस्प वाक़या जो उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के घर में एक मजलिस के दौरान पेश आया। नसाई अबू बकर अशाफ़ी ने सैयदा सौदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के हवाले से बयान किया है। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं, एक दिन सौदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा मुलाकात के लिए हमारे पास आईं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे और इनके दरमियान इस तरह बैठे थे कि एक पांव मेरी गोद में रखा और एक पांव इनकी गोद में रखा। मैंने इस दिन हरीरा हलवा नुमा खाना बनाया था। मैंने सौदा से कहा, खाओ। उन्होंने खाने से इनकार किया। मैंने कहा, आप खाएंगी या मैं आपके चेहरे पे इसे लेप दूँ?
उन्होंने फिर भी खाने से इनकार किया तो मैंने प्याले से कुछ हरीरा लिया और इनके मुंह पर लेप दिया और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हंस पड़े। अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना पांव इसकी गोद से उठा लिया ताकि वो मुझसे बदला ले लें। आपने इनसे कहा तुम भी इसके चेहरे पर मल दो, तो उन्होंने प्याले में से कुछ हरीरा लिया और मेरे चेहरे पर लेप दिया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये देखकर मज़ीद मुस्कुराने लगे। कैसी खूबसूरत बातें हैं, कैसा खुशगवार माहौल है, ना टेंशन, ना शिकवे, ना गिले, ना लड़ाई, ना झगड़े, इसने ये कर दिया, उसने वो कर दिया, बल्कि एक बहुत ही पुरसकून सुकून खुश मिजाज माहौल। और जैसा माहौल होता है वैसा ही इंसान का मिजाज होता है। और अज़वाज मुतहरात के आपस में बाहमी ताल्लुक़ अगर हम देखें तो कितना एक दूसरे के साथ स्ट्रॉन्ग फ्रेंडशिप बॉन्ड हमें नज़र आता है। एक दूसरे के साथ खेलती थी, एक दूसरे के साथ मजाक करती थी, एक दूसरे का ख्याल रखती थी। हज़रत सऊदा रज़ील्ला ताला चंद रिवायात के मुताबिक 4 और कुछ के मुताबिक 5 अहादीस जो हैं वो रिवायत की गई हैं, जिनमें से चंद ये हैं। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने जो हदीस रिवायत की है वो ये है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज़ौजाए मोहतरमा सऊदा रज़ील्ला ताला अन्हा ने रिवायत की है, फरमाया करती थी कि हमारी बकरी मर गई तो हमने इसका चमड़ा रंग लिया, फिर हम इसमें नबीज बनाते रहते यहाँ तक कि वो हमारा मशकीज़ा बन गया। इसके अलावा एक रिवायत जो अहकाम हज के मुतल्लिक है, उम्मुल मोमिनीन हज़रत सऊदा रज़ी अल्लाह से मरवी है, वो फरमाती हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक आदमी आया और इसने कहा कि मेरे वालिद बूढ़े हो गए हैं और अब इनको इतनी ताकत नहीं वो खुद से हज कर सकें। आपने फरमाया क्या ख्याल है, अगर तुम्हारे वालिद पर कर्ज़ हो और तुम इसकी तरफ से अदायगी कर देते तो वो तुम्हें तुम्हारी तरफ से कबूल कर लिया जाता? इसने कहा हाँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह ताला तो इससे भी ज़्यादा रहम करने वाला है, तुम अपने वालिद की तरफ से हज कर लो। हजे बदल करने की इजाज़त दी गई है, हजे बदल किया जा सकता है, वो हमें इस रिवायत से वासे मालूम होता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत सऊदा रज़ील्ला ताला अन्हा की कोई औलाद नहीं थी, लेकिन हज़रत सऊदा रज़ील्ला ताला अन्हा के सबका शोहर हज़रत सुकरान रज़ील्ला ताला अन्हों से एक बेटा था जिनका नाम अब्दुल रहमान था, जिन्होंने जंगे जलूला जो मुल्क फारिस में लड़ी गई बड़ी बहादुरी से लड़कर जामे शहादत नोश फरमाया था। उम्मुल मोमिनीन हज़रत सऊदा रज़ील्ला ताला अन्हा की वफ़ात के बारे में मोरखीन का काफ़ी इख्तलाफ है। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने अपनी किताब में रिवायत किया है कि हज़रत उमर रज़ील्ला ताला अन्हों के ज़माने खिलाफत में इनका इंतकाल हुआ। ये थी सीरत हमारी प्यारी उम्मातुल मोमिनीन, हमारी प्यारी माँ हज़रत सऊदा बिनते ज़मा रज़ील्ला ताला अन्हा की। कैसे हमने देखा उन्होंने एक गमगुसार बीवी का, एक खुश मिजाज बीवी का, एक घर संभालने वाली बीवी का, एक अपनी सारी ख्वाहिशात को शोहर के लिए कुर्बान करने वाली बीवी का रोल प्ले किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में वो तब आई जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गमों में डूबे हुए थे, जब उन्हें ज़िंदगी बहुत मुश्किल लग रही थी, तब वो एक ठंडी हवा के झोंके की तरह आई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सारी परेशानियों को जिम्मेदारियों को समेट लिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर को संभाला, उनकी औलाद को संभाला, तरबियत की और एक माँ की तरह उनकी बेटियों की परवरिश की। इतना बेहतरीन किरदार था, इतना हसद से पाक कंटेंटेड किरदार था उनका कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तौहीद की अमानत दिल में रखती हैं सौदा, वो मोमिनों की माँ हैं, जोजे नबी हैं सौदा, इस्लाम ही की खातिर हिजरत की थी जिसने, दस्तूर मुस्तफ़ा पे कायम रही हैं सौदा, जश्न बहार लाई गहवारा ए नबी में, जश्न बहार लाई गहवारा ए नबी में, मुरझा के जो खिली है ये वो कली है सौदा, कुर्बान कर दिया था बारी को जिसने अपनी,
नाजिल किया जो रब ने आयत बनी है सौदा। कालिब में जिसके रूहे आयशा जा गुजी हो, माँ आयशा की खातिर दिल की लगी है सौदा। जो जुल नबी में इनका भी हश्र हो खुदाया, ये फिक्र आखिरत भी दिल में रखी है सौदा। दिल की ये आरजू थी, दिल की ये आरजू थी कुछ आखिरत की खातिर, फाइक ने टूटी फूटी सतरें लिखी हैं सौदा। अल्लाह सुबहान तआला से मेरी दुआ है कि अल्लाह सुबहान तआला मुझे, आपको, हमारी बेटियों को, तमाम उम्मते मुस्लिमा की औरतों को हमारी माओं की तरह बनाते, हमारे अंदर कंटेंटमेंट, मोहब्बत, खुश मिजाजी देने का जज्बा आ जाए और हम सब हर तरह से अल्लाह की रज़ा में राज़ी होने वाले हो जाए। अल्लाह सुबहान तआला आप से मुझसे राज़ी हो। सीरत को बयान करने में जो मुझसे कमी कोताही रह गई है, अल्लाह सुबहान तआला उसमें मेरी पकड़ ना करे, हमें अमल करने वाला मुसलमान बनाए। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।